ये चिड़िया अपने घरटे में बैठी है, अब इसमें अंडे देगी। देखो चिड़िया का घरटा कितना अच्छा है। देखो तो चिड़िया का घरटा कितना अच्छा है। नको, डरो मत, डरो मत, बैठो अपने घरटे में, डरो मत, डरो मत, ठीक है। चलो रखती हूँ, बैठो अपने घरटे में। अच्छा है घोंसला, बैठो बैठो, अच्छा घोंसला मैं ढक देती हूँ। ये चिड़िया का घोंसला, बैठो मैं ढक देती हूँ, बैठो आराम से।